हेलो, वेलकम टू माय चैनल। ये इयॉन हुंडई इयॉन है, इधर मॉडल है। ये आप देख सकते हैं, इसका काम चल रहा है। ये यहाँ आया है ओवर हीटिंग की वजह से, इंजन में ज़्यादा ओवर हीट हो रहा है, जिसके चलते ये यहाँ वर्कशॉप में आया है। बहुत सारे पार्ट्स इसके खुल चुके हैं। देखिए, ये हेड खुल चुका है। यहाँ ये पिस्टन है, ये गेज हुआ, सारे पार्ट्स खोला गया है। ये ओवर हीटिंग की वजह से ये कस्टमर लेके आया है। प्रोसेस करने के बाद पता चला कि इसका रेडिएटर फटा हुआ था। रेडिएटर देखिए, ये देखिए इसका रेडिएटर है, ये यहाँ पे टूट गया है। इसको साटने का कोशिश भी किया गया था, जिसकी वजह से पानी सारा गिर जा रहा था और ओवर हीट हो रहा था, काफ़ी टाइम से था। तो इसका हेड भी खोला गया है ताकि हेड गैस्केट को भी रिप्लेस किया जाए। देखिए, ये यहाँ एसी कंडेंसर है। ये देखिए नीचे का कुछ पार्ट है, अब जो आपको दिखाने जा रहा है। ये मोबिल फ़िल्टर हुआ, ये देखिए छोटा सा है। ये अल्टो से मिलता जुलता है, मगर अल्टो का थोड़ा लंबा छोटा होता है, लंबा ज़्यादा है। ये देखिए, ये कंप्रेसर है, एसी कंप्रेसर मशीन है। ये सारे पार्ट्स खुले हुए हैं। ये अंदर के भी पार्ट्स आप देख सकते हैं, क्रैंक का है, ये बेल्ट सारे खुले हुए हैं। इसका बम्पर कंप्लीट निकाल के रख दिया गया है। चलिए आगे देखते हैं। ये सारे बोल्ट्स खोल के रखे गए हैं। ये गैस्केट है, ये देखिए ये गैस्केट है, ये बजाज से लाया गया है। इसी का रिप्लेसमेंट होगा। यहाँ ये कुछ पार्ट्स रखे हुए हैं। ये आगे बोनट के पार्ट्स हैं। ये सब बोनट बम्पर के बीच वाला पार्ट्स है। ये एयर फिल्टर है। ये एयर फिल्टर है। ये फैन है, ये रेडिएटर फैन है। ये देखिए, ये मोटर हुआ, ये फैन हुआ, ये केज हुआ, ये कॉपलर है। देखिए यहाँ 2 वायर का कॉपलर है। ये डिक्की साइड में इसका हेड रखा गया है और कुछ पार्ट्स है। चलिए देखते हैं। तो देखिए, ये हेड है, ये 3 बल्ब है। बल्ब ठीक ही है, बल्ब ख़राब नहीं है। बल्ब चेक करने का देखिए, ये सब ये इसमें मोबिल या तेल का अंश होगा, तो समझिए ये ख़राब हो चुका है। तो बल्ब ठीक वर्क कर रहा है, ये आप देख सकते हैं। ये देखिए, इसको पलट के इसके पार्ट्स देखते हैं। ये देखिए साइलेंसर का पार्ट है, ये ऑक्सीजन सेंसर हुआ। ये यहाँ से जो धुआं होता है कंबशन के बाद, ये यहाँ से निकलता है और ये साइलेंसर की तरफ जाता है। ये नॉइस रिड्यूसन साइलेंसर है, ताकि आवाज़ कम से कम आए। ये यहाँ प्लग हो गया और ये कैम हो गया बीच में। ये देखिए, ये बीच में कैम है और ये सब टैपेड हुआ। देखिए ये सब टैपेड हुआ। ये कैम का व्हील है। ये सब देखिए, इधर
ये सब नोजल हो गया, इधर के सारे नोजल्स हुए। ये सब इंजेक्टर है, ये रेल है, वायर इसी में जाता है और इसमें भरा हुआ रहता है और इसी से एक ही प्रेशर से तीनों में ऑयल जाता है, ताकि एक प्रेशर तीनों में बराबर एक वाली सेपरेट ना हो, एक ही प्रेशर तीनों में जाए। ये टोटल वाल्व हुआ, ये सब यहाँ सेंसर्स लगे हुए हैं, ये आप देख सकते हैं। ये एक्सीलेटर के लिए, ये देखिए एक्सीलेटर के लिए। यही सब है, सारे पार्ट्स आपको दिखा रहा हूँ। ये बल्ब का, ये आपका प्लग का है, ये प्लग यहाँ जाता है, ये कॉइल है ताकि हाई यहाँ से यहाँ जाता है और हाई एम्पियर बढ़ा के इसको इंजन में कंबशन के लिए डालता है। बाकी चलिए देखते हैं वर्क कैसे किया गया। आवाज आता का नाही गेला नाही